नाज़रीन, इस वक्त मैं सैलाब ज़दा इलाके में हूँ। आप बारिश भी हो रही है, सैलाब भी है। ये देखें, उनके जानवर खड़े हैं, बेचारों को चारा नहीं मिल रहा। अब चारे का रेट जो है ना 1,20,000 रुपया एकड़ हो गया है। वो भी उधर से मिल रहा है, वो क्या है चौक बेतला, और इधर से इतनी दूर से। बेचारे बस परेशान हैं, परेशान हाल हैं। ये देखें, ये जानवर आप देख सकते हैं। ये देखें, ये भूखे। ये देखें, बारिश के बंदे खड़े हुए हैं। ये खैमे भी लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं कि इनकी क्या हालात हैं। न इनके पास खाना है, न खैमे हैं। ये साथ सिकंदरी नहर है। ये देखें, ये भैंसें फिर रही हैं। ये सैलाब का पानी देखें आप।